हेलो गाइस। तो काफ़ी दिनों से मैंने अपने सियारा के बारे में कुछ अपडेट नहीं दिया था, तो आज सोचा कि आपको बता दूं कि काफ़ी दिनों से गाड़ी एक्चुअली खड़ी थी। तो लगभग 2-3 हफ्ते से गाड़ी खड़ी थी और वैसे अपनी डीजल कार है, तो पता नहीं अभी क्या होने वाला है, चालू होगी नहीं होगी। और मैंने ना लास्ट टाइम ऑब्जर्व किया था कि थोड़ा आवाज़ जो है वो इंजन का जो आवाज़ ज़्यादा आ रहा है। तो वैसे डीजल इंजन का आवाज़ आता तो है, लेकिन इसमें ना थोड़ा लग रहा था कि भाई अपने गाड़ी का भी आवाज़ आ रहा है, पहले नहीं आता था, अब क्या हो गया कि आवाज़ आ रहा है। तो वो एक कंसर्न है मुझे। और वैसे आपको ना मैं आपकी गाड़ी की हालत दिखा दूँ। तो देखो गाइस, गाड़ी ना काफ़ी ख़राब हो गई है। तो मैं अभी सोच रहा हूँ कि गाड़ी जाके धो के लाऊँ अपने शोरूम जाके, और वो जो कंसर्न है अपना गाड़ी का आवाज़ आता है उसके बारे में पूछ लूँ, ताकि कैसे अभी गाड़ी निकालनी है और आवाज़ वगैरह आ रहा है तो अपन को भी डर लगता है कि भाई रास्ते में कुछ होना जाए ऐसा वैसा। क्योंकि मैं अभी नया हूँ तो मुझे ज़्यादा पता नहीं गाड़ियों का, तो ये सब चीज़ें हैं। इसलिए उनसे अगर क्लैरिटी कर लेता हूँ तो मन में वो नहीं रहेगा कि भाई कुछ हो तो नहीं जाएगा, कहीं बाहर जा रहे हैं। वैसे हम कल जा रहे हैं थोड़ा बाहर, थोड़ा लंबा जा रहे हैं, तो उसके बारे में भी हम बताएंगे वीडियो में। कि मोस्टली तो वही देखेंगे, वही बताएंगे कि कैसे एवरेज देती है, क्या देती है, कैसा परफॉर्म करती है, कुछ इशू देती है कि नहीं देती है। और अभी लगभग अपने सियारा को मुझे लगता है अराउंड अभी 5 महीने हो गए। तो अब तक इसका कैसा है, जैसे मैंने ऑब्जर्व किया था कि जैसे पहले महीने में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही थी, अच्छा माइलेज दे रही थी। उसके बाद थोड़ा धीरे धीरे थोड़ा माइलेज कम देने लगी है, ऐसा लगा है। तो लास्ट टाइम जब हम गए थे तो हमने माइलेज कैलकुलेट किया था, तो अच्छा था। तो इस बार भी कैसा परफॉर्म करती है, कितना माइलेज देती है, वो हम बताएंगे अगले वाले वीडियो में। तो अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ जाके सब्सक्राइब कीजिए और बताइए कि आपको कैसे लगता है और हमारा कंटेंट कैसे लगता है। तो चलिए अभी जाके देखते हैं। और अभी धोने के लिए कितना पैसा लगेगा, क्या लगता है आपको, कितना पैसा लेंगे? वैसे फर्स्ट टाइम मैं कार वॉश करने जा रहा हूँ, वो भी अपने सीधा शोरूम में। और गाइस यहाँ पे ना अभी यहाँ से गाड़ी चली गई है, इसलिए मैं बैठ सकता हूँ इजीली। देखो यहाँ पे ना जगह नहीं है बैठने के लिए। अगर इस बंदे को अगर बैठना है गाड़ी में तो काफ़ी कसरत करनी पड़ती है, और मुझे भी काफ़ी कसरत करनी पड़ती है। देखो येलो लाइन दिख रही है, येलो लाइन के बाजू में दूसरी गाड़ी लगती है। तो कभी कभी ऐसा होता है कि गाड़ी को पार्क कर दिया लेकिन अभी गाड़ी से निकल नहीं पा रहे, तो बड़ी गंदी सिचुएशन है। तो हाँ, यहाँ पे मैं आपको अगर बताना चाहूँ, अगर आप कहीं पर रेंट पर रह रहे हो या फिर रहने का प्लान कर रहे हो, तो हम घर देखती है, लेकिन साथ ही साथ ना उस घर की जो पार्किंग है वो कहाँ पे है, कैसी है, कितनी बड़ी है, वो देखना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास कार नहीं है, अभी नहीं है, लेकिन फ्यूचर में आ सकती है क्या, ये सब सोचने के बाद ही वो घर रेंट करो। आपको बाद में बहुत तकलीफ़ें हो सकती है। जैसे कि यहाँ पे थोड़ी दिक्कतें हैं, तो थोड़ा प्रॉब्लम होता है हमें, लेकिन अभी ठीक है। अभी पता नहीं था कि इतना प्रॉब्लम आएगा। तो पहले अपनी डिज़ायर थी, आग लगती थी तो वो लग जाती थी आराम से, उसका उतना कोई दिक्कत नहीं था। लेकिन अभी गाड़ी की साइज़ थोड़ी बढ़ गई है ना, इसकी साइज़ एज़ कम्पेयर टू डिज़ायर बड़ी है, इस कारण यहाँ पे ज़्यादा जगह नहीं होती यार, तो वो एक प्रॉब्लम आता है। तो यही मेरी गलती से आप सीख सकते हो कि अगर आप फ्लैट रेंट आउट करते हो तो वहाँ की पार्किंग देखना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए फिर अभी जाता हूँ मैं और वहाँ पे देखता हूँ क्या सीन है, कैसे करना पड़ता है, कितना चार्जेस लगता है, और आपको क्या लगता है कितना चार्जेस लगेंगे, और प्लीज़ कमेंट में बताइए। चलो फिर मिलते हैं वहाँ पे। गाइस मैं यहाँ पे लगभग आ गया था 10:30 बजे, और अभी बजे हैं अराउंड 11:30। तो अब तक अपनी गाड़ी धुलने को नहीं ली है यार। यहाँ पे बहुत सारा पानी है, इसका कुछ करो यार गाइस, पूरे शूज़ ख़राब हो जाते यार। शूज़ के अंदर पानी चला गया गाइस, ख़राब हो गया पूरा। बहुत प्रॉब्लमेटिक है। ये देखो कितना पानी है। बाकी इधर उधर नहीं है, थोड़ा बारिश हो जाता है यहाँ पे पानी जमा हो जाता है, इसका कुछ करो यार। चलो देखते हैं अपना कार कहाँ पे है, क्या हालत है, क्या सिचुएशन है। बाहर का दिखा कि नहीं, वहाँ दिख तो रही है यार। क्या वाह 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 वाह, लगता है अभी अपना नंबर लगेगा वॉशिंग के लिए एकदम। ये वाला मशीन है यहाँ पे मस्त, यहाँ पे सारा वो जो शैम्पू है देख रहे हो, शैम्पू लगाते हैं और शैम्पू के बाद पानी ऐसे करके धो देते हैं मस्त, और फिर चमकने लगती है सफारी की तरह।
लगता है अभी और आधा घंटा लगेगा, उसके बाद हो जाएगा अपना, चले जाएंगे अपन। फिर आएंगे पैसे देने की बारी। तो मैंने बात तो की है, क्योंकि इसके पहले क्या होता ना, जो मैंने लास्ट टाइम वो थोड़ा अपडेट था, तो तब इन्होंने गाड़ी वॉश करके नहीं दिया था, और हालांकि काफ़ी टाइम हो गया था। तो मैंने बोला था कि भाई मुझे अगर मैं नेक्स्ट टाइम आऊँ तो मुझे वॉश करके दो। तो बोले कि ठीक है, आप कभी भी आओ, बस लेके आओ, कर देंगे। तो कल थोड़ा गाड़ी लेके जाना है दूसरे गाँव, तो उसका जो अपना था वो मैं क्या बोलते उसको, कूपन कूपन जैसा इसको यूज़ करूँगा, और अभी अपनी गाड़ी वॉश करके ले जाएंगे मस्त, ताकि फैमिली वगैरह घुमाने में मज़ा आ जाए, क्योंकि अंदर से पूरी साफ़ सुथरी रहेगी तो अच्छा लगेगा गाडी। चलिए फिर। आपल्या पैसे आपल्याकडे इन्व्हेस्टमेंट करा, पैसे बनवतात डोकं चालत नसेल तसं मी तर म्हणत काही नाही, ते 6-7% रिटर्न येईल कमी कमी, बरोबर। ते बँकेत टाकून त्याला पुन्हा व्याज देऊ. हां, आणि होम लोन घेतलं की सोडून द्यायचं नाही. मस्त शैम्पू लगा के अभी मुझे हो गए उस साइड दिख रहे हैं, तो वो पूरे हाथ से ऊपर नीचे से साइड से अच्छा पोछा वो एक से मस्त साफ कर दिया उन्होंने, चमक रही है। और गाइस ये जो फीलिंग है ना अपनी गाड़ी को धुलते हुए देखना, ये तो बहुत ही मस्त लगता है भाई। नहीं कैसे चमक रही है, अंदर से साफ़ हो गई है, अब बस बाहर से हो रही है। तो गाइस अभी अपनी गाड़ी बढ़िया धूल ढाल के आ गई है, मस्त चमक रही है गाइस, बढ़िया लग रहा है यार। रेडी हो गई गाड़ी अभी मस्त। तो अभी बस ये अपने पीछे आगे स्कार खड़ी है, कार निकल जाए तो फिर अपन अपनी गाड़ी निकाल सकते हैं और फिर निकलते हैं घर में। तो अभी बात करते हैं अपने खर्चे की, इस गाड़ी का खर्चा कितना आया। तो जैसे मैंने पहले बताया कि मैंने पहले इनको बोला था कि मैं गाड़ी लेके आऊँगा, और इन्होंने भी प्रॉमिस किया था कि आप गाड़ी कभी भी लेके आओ, हम आपको करके देंगे। तो इसी प्रकार हमें खर्चा लगा 0 रुपये। तो फ्री में मस्त गाड़ी धुल धाल की मिल गई है, लेके जाएंगे बढ़िया कल। हाँ, तो हम कल जाने वाले हैं नासिक, तो उसका हम वापस ब्लॉग डालेंगे कि गाड़ी कैसे परफॉर्म कर रही है, कैसे माइलेज दे रही है, ये सब चीज़ें हम आपको बताने वाले। तो ज़रूर से उस ब्लॉग को भी देखना। अगर आप तक आपने हमारे पुराने ब्लॉग नहीं देखे हो तो यहाँ पे आए हुए आई बटन पे क्लिक करके आप हमारे ब्लॉग देख सकते हो, और सब्सक्राइब भी कर लीजिए चैनल को। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।